यह है जापान की लकड़ी से कोई भी चीज बनाने की सोशिमोनो टेक्निक। यह जापान की सबसे पुरानी और सबसे कमाल की टेक्निक है, जिसमें लकड़ी के अंदर कील या गिलो का इस्तेमाल नहीं किया जाता, जिसके अंदर लकड़ी का ही स्ट्रक्चर काट के उसके मोल्ड बनाकर और ग्रूव्स बनाकर लकड़ी को लकड़ी से जोड़कर कोई भी चीज बनाई जाती है। इसकी वजह से लकड़ी की लाइफ भी बहुत ज्यादा हो जाती है और उसके डैमेज होने के चांसेस बहुत ज्यादा कम हो जाते हैं, और इस स्ट्रक्चर को कहीं भी दोबारा खोलकर कहीं भी ले जाकर फिट किया जा सकता है। तो आपको आज की टेक्नोलॉजी पसंद है या फिर ये टेक्नोलॉजी? कमेंट में जरूर बताइएगा।